So hey guys, welcome back to my channel. Today got a parcel from Firstcry. मुझे तो लगता है ये डेफिनेटली मेरे यंगर ब्रदर के लिए होगा. Let's see and let's begin. Oh wow, so nice. ये blue color में है guys. Baby hug का. चलो देखते हैं कि कैसे है ये अंदर से. एंड ये थोड़ा वाओ, ये फुल स्वेटर है. इसके अंदर एक पजामा मिलता है, तो इसको हम करते हैं साइड एंड सेकंड वाला खोलते हैं. इसमें ओनली स्वेटर मिलता है, लेकिन इसका कलर बहुत प्यारा है. ऑरेंज, इसका 3 कलर्स का कॉम्बिनेशन है. ऑरेंज, वाइट एंड डार्क ब्लू. कितना अच्छा लग रहा है.